नमस्कार दोस्तों। आज हम लोग अपने इस YouTube वीडियो के माध्यम से मेन मैकेनिकल वेंटिलेशन के बारे में पूरा डिटेल जानेंगे। तो चलिए हम लोग अब शुरू करते हैं। धन्यवाद। आज हम लोग एक मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर के बारे में हर चीज़ जानेंगे। ये एक माइन का मेन फैन होता है, इसके द्वारा सारा माइंस की वेंटिलेशन को मेंटेन किया जाता है। अब हम लोग इस रूम के अंदर जाना शुरू कर चुके हैं और अब हमारे सामने एक एक चीज़ क्लियर होगा और हम लोग एक एक चीज़ को सही से जानेंगे और देखेंगे। ये देखिए हमारे सामने ड्राइविंग जो है वो मोटर है, यही ड्राइविंग फोर्स है हमारे हर सिस्टम का। ये एक जैकशाफ्ट पुली है जिसके ऊपर बेल्ट जो है चढ़ाया जाता है। ये बेल्ट आप देखिए नीचे, सही से देखिए बेल्ट, इसमें देखिए 14 ग्रुप्स है और ये बेल्ट है। और वो जो नीचे सामने दिख रहा है वो ड्रिवन पुली है जिसके पैरेलल में फैन का ब्लेड जुड़ा होगा। ये जो आप दिख रहा है ये एक जो है लिक्विड रेजिस्टेंस है जिसके थ्रू हम लोग स्पीड को कंट्रोल करते हैं। और कहा जाए तो यह एक स्टार्टर का काम करता है मोटर के लिए। ये देखिए ये सिस्टम है जो धीरे धीरे घूमता है नट बोल्ट टाइप से, और वो टाइट और ऊपर नीचे उसके थ्रू लिक्विड रेजिस्टेंस हम लोग करते हैं। ये मोटर फिर से देखिए, ये जो है 6.6 मतलब 6600 किलो वोल्ट पे चलता है और ये कंट्रोलिंग इसका एक और मोटर है। ये स्टार्टर है। हम लोग अब इसके साथ ही धीरे धीरे बंद है, ये बहुत अच्छा मौका है। हम लोग चलेंगे, अंदर चलेंगे और अंदर से देखेंगे जाके कैसा इसका दिखता है और क्या इसका शेप होता है। अब हम लोग अंदर की ओर धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। ये हमने गेट खोला और अंदर की ओर प्रवेश किया। हम लोग देखिए अंदर आ चुके हैं और अब हमारे सामने एक ब्लेड कंप्लीट सेटअप, ऑल द राउंड सेटअप। मैं ब्लेड की ओर जूम करता हूँ ये एक खास एंगल में, और आप देखिए कितना कम गैप होता है साइड केसिंग और ब्लेड के बीच में। इससे हमारा मैक्सिमम एयर हम लोग बाहर की ओर फेंक पाते हैं। अब मैं वापस बाहर की ओर निकल रहा हूँ, धीरे धीरे मैं बैक भी हो रहा हूँ और आपको एक कंप्लीट दिखाने का सोच रहा हूँ कि आप देखिए और समझिए किस हिसाब से एक कंप्लीट सेटअप दिख रहा है। और ये हमारा आउटर साइड जहाँ से हवा को बाहर फेंका जा रहा है, हवा बाहर निकलता है। एक दीवार है और फिर से हम लोग देख रहे हैं। जूम मैं थोड़ा कर देता हूँ, आप देखिए ये एक एरोडायनेमिक शेप का बना हुआ ये मेरा ड्रैप पुली, इसी पे हर चीज़ रुका हुआ है। और हम लोग धीरे धीरे जूम करके पास से और क्लियर देखने का कोशिश कर रहे हैं। एक केसिंग के अंदर यह फैन पैक किया हुआ है। आप देख कितना कम गैप है, आप ध्यान दीजिए गैप कितना कम है साइड से और फैन ब्लेड के बीच में, बहुत ही कम गैप। यह एक तरीका होता है इससे कम से कम एयर, कम से कम। ये देखिए मैं आपको वापस ले आया, मैं आपको जैकशाफ्ट पुली दिखा रहा हूँ जो ड्राइव पुली था। उधर से देखिए यहीं पर बेल्ट फंसा होता है और वो मूव करता है और इसके साथ हमारा ये पीछे वाला पुली घूमता है, ड्रिवन पुली। ये एयर को बाहर की ओर फेंकने का रास्ता, ये अभी खुला हुआ है, मेंटेनेंस चल रहा है इस पंप का, फैन का, इसलिए मैं अंदर आ पाया। चालू अवस्था में आना कभी भी संभव नहीं हो पाता है। अब धीरे धीरे मैं बाहर की ओर निकल रहा हूँ। आपको बाहर से मैं फिर से दिखा रहा हूँ ड्राइव पुली। ये ड्राइव पुली है और ध्यान से देखिए ये वापस मेरा मोटर है। मोटर हमारा जो इसको ड्राइव करेगा, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है ऑटोमेटिक डिसिंग मशीन। एक सिस्टम है जिसमें हम लोग
मोटर के बियरिंग को ग्रीस करते हैं। और ये हमारा मैनोमीटर जो एयर प्रेशर को मापता है, मेजर करता है। और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट डिवाइस इस सिस्टम का, जिसमें हम लोग एयर डिफरेंस को मेजर कर पाते हैं। देखिए इसको धीरे धीरे। और ये लिक्विड रेजिस्टेंस का पार्ट है, स्टार्टर है। और हम लोग फाइनली अपने वीडियो को कंप्लीट करेंगे, क्योंकि सारा जब भ्रमण किया है एक अच्छा रहा। और मैं आपसे धीरे धीरे वापस बाहर निकलूँगा और आप लोगों से विदा लूँगा। धन्यवाद देखने के लिए।